हे गाइस, दिस इज सार्थक एंड यू आर वाचिंग मोडेक्स टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं पीसी बिल्ड अंडर ₹25,000। आपने जितने भी पीसी बिल्ड इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर देखे होंगे, जो कि है 20,000 रुपीज से लेकर 25,000, आपने जितने भी पीसी बिल्ड देखे होंगे वो सभी एपीयू के ऊपर बिल्ड करे गए होंगे। आपने कोई भी ऐसा पीसी बिल्ड बहुत रेयर देखा होगा जिसके अंदर सीपीयू और जीपीयू का यूज किया गया हो। और मैं आपको बता रहा हूं, ये जो पीसी बिल्ड मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, ये आप लोगों को मॉडर्न AAA टाइटल्स के अंदर कोई भी गेम ले लो, 1080p मीडियम सेटिंग्स या फिर कोई पुराना गेम खेलोगे तो हाई या अल्ट्रा पे भी जा सकते हो। 60 FPS आपको बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। बेंचमार्क भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के एंड में दिखाने वाला हूं, गेम्स खेल के दिखाऊंगा कि कितने फ्रेम्स हम लोगों को इस पीसी बिल्ड के अंदर मिलने वाले हैं। तो ऐसे कौन से कंपोनेंट्स में इसके अंदर यूज करने वाला हूं, चलिए दोस्तों फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल के ऊपर बात करी जाती है पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में। अगर आप लोगों को भी मजा आता है पीसी बिल्ड वगैरह की वीडियोस वगैरह देखने में, तो चैनल को करो यार सब्सक्राइब, साथ में दो उस बेल आइकन को, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो चलिए अब पीसी बिल्ड को शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले हम सीपीयू के बारे में। तो इसके अंदर यूज किया गया है AMD की तरफ से Ryzen 5 1400। जी हां, मैंने इसके अंदर यूज करा AMD की तरफ से Ryzen 5 1400, जो कि आपने बहुत ही ज्यादा रेयर यूज होते हुए देखा होगा, क्योंकि इसकी जो प्राइस मिलती है हमें लगभग 8,500 रुपए के अंदर इंडिया में मिलती है। लेकिन ये मैंने लिया अली एक्सप्रेस से 4,400 रुपीज के अंदर। जितने भी प्रोडक्ट्स बताऊंगा टेंशन मत लो, जो मैंने बाय करे उन सभी की लिंक्स आपको दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। ये पूरा पीसी बिल्ड ही मैंने ऑनलाइन बिल्ड किया है, कहीं भी मैं नेहरू प्लेस वगैरह जाके नहीं लाया हूं कंपोनेंट्स। सभी की लिंक्स आप लोगों को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से जाके बाय कर सकते हो। अली एक्सप्रेस से मैंने ऑर्डर किया था और अली एक्सप्रेस के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है कि आप कैसे वहां से सामान को बाय कर सकते हो। कोई भी कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, आराम से ऑर्डर कर दो और मंगवा लो इंडिया के अंदर। बात करते हैं इस प्रोसेसर के बारे में, तो इसके अंदर मिलते हैं हमें टोटल 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स। 3.2 गीगाहर्ट्ज की इसकी बेस क्लॉक है, 3.4 गीगाहर्ट्ज के ऊपर ये टर्बो करता है। 8 MB की इसकी कैश मेमोरी है, 14 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी के ऊपर बनाया गया, जो कि AMD की फर्स्ट जनरेशन वाली टेक्नोलॉजी है राइजन की। ओवरऑल मैं आप लोगों को बता तो इंडिया में 5,000 रुपए का Ryzen 3 1200 मिलता है। उससे अच्छा तो भाई Ryzen 5 1400 ले लो, 4,400 रुपए का अली एक्सप्रेस के ऊपर मिल जाता है, वहां से मंगवा लो। एकदम नया डिब्बा पैक सील आप लोगों को मिलेगा, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। और उल्टा हमें इसके अंदर 4 थ्रेड्स एक्स्ट्रा मिलते हैं, उसके अंदर हमें 4 कोर 4 थ्रेड मिलते हैं, इसके अंदर 4 कोर 8 थ्रेड मिलते हैं। हाइपर थ्रेडिंग होने से हमें ये फायदा हो जाता है कि अगर हमें कोई भी वीडियो एडिटिंग जैसा काम करते हैं या 3D एनिमेशन वाला काम करते हैं, या अगर हम लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह करते हैं, तो उसके अंदर क्या होता है, जो ये थ्रेड्स होते हैं ये हमें काफी ज्यादा हेल्प करते हैं, ताकि जो भी हमारा काम हो वो सीमलेसली होता रहे और बिल्कुल भी उसके अंदर हमें लैग देखने को ना मिले। और कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हाइपर थ्रेडिंग हम लोगों को गेम्स के अंदर भी बेनिफिट दे देती है। तो ओवरऑल यार सस्ता भी मिल रहा है Ryzen 3 से और अच्छी परफॉर्मेंस भी दे रहा है, तो हम क्यों ना इसको बाय कर लिए। अब बात करें हमारे मदरबोर्ड के बारे में, तो इसके अंदर यूज किया गया है MSI की तरफ से A320 Pro VDS मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड एकदम बेसिक वाला मदरबोर्ड है, A320 चिपसेट के साथ आता है। CPU इसके ऊपर आप ओवरक्लॉक नहीं कर सकते, बट आप रैम को ओवरक्लॉक कर सकते हो, और मैंने भी अपनी रैम थोड़ी बहुत ओवरक्लॉक इसके थ्रू कर रखी है। PCI Express 3.0 का स्लॉट मिल जाता है, 2 रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं, इनफ है हमारे पीसी बिल्ड के लिए, क्योंकि हम वैसे ही बहुत ज्यादा बजट में तो B450 वगैरह के ऊपर नहीं जा सकते। और मैंने भी कोई ओवरक्लॉकिंग नहीं करी है। उसके बाद आपको परफॉर्मेंस जो दिखाऊंगा ना एंड में बेंचमार्क्स में, बहुत ज्यादा कमाल की होने वाली है। तो A320 चिपसेट के मदरबोर्ड के साथ आप जरूर से जा सकते हो, और 3,700 रुपए का ये मदरबोर्ड हम लोगों को मिल जाता है। बात करूं रैम के बारे में, तो मैंने यूज करी है कॉर्सर की वेंजेंस LPX 8GB रैम की टोटल 2 स्टिक्स। ये स्टिक्स आप लोगों को टोटल 6,500 रुपए के अंदर मिल जाएगी। मैंने 6,500 रुपीज के अंदर टोटल 8GB रैम की 2 स्टिक्स बाय करी। एक मैंने बाय करी थी 3,100 रुपए की, एक मैंने बाय करी थी 3,300 रुपए कुछ की, तो 6,400 रुपए के आसपास में ये मेरे को पड़ गई रैम। और आप लोग भी लोगे तो इतने की लगभग आप लोगों को पड़ जाएगी, और काफी अच्छी रैम है, 3000 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के साथ आती है। और आप लोगों को तो पता ही है ड्यूअल चैनल रैम जब चलेगी तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, और काफी ज्यादा सीमलेसली हमारे काम इस पीसी बिल्ड के अंदर होने वाले हैं। अब भाई बात करूंगा जो सबसे ज्यादा मेन कंपोनेंट है ना इस पीसी बिल्ड का, उसके बारे में, जो कि हमारा ग्राफिक्स कार्ड। इसके अंदर यूज किया गया है Nvidia की तरफ से GTX 960। ये भी मैंने बाय करा था अली एक्सप्रेस से। 5,000 रुपए का ये ग्राफिक कार्ड मेरे को मिल रहा था अली एक्सप्रेस के ऊपर, जो कि बहुत ही ज्यादा एक अच्छी डील है। और ये ग्राफिक कार्ड आप लोगों को मॉडर्न AAA टाइटल जितने भी है 1080p मीडियम सेटिंग्स के ऊपर खेलोगे इजीली 60 FPS दिलवा देंगे। बेंचमार्क्स दिखाऊंगा एंड में आप लोगों को। और साथ ही में मैं आप लोगों को बताऊं तो इसके ऊपर लगभग 400 रुपए की शिपिंग पड़ी थी, तो लगभग
5,500 रुपए हम लेके चल लेते हैं कि 5,500 रुपए के अंदर कैसे भी करके ग्राफिक कार्ड आप लोगों को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक मैं आप लोगों को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। बात करूं थोड़ी बहुत इस ग्राफिक कार्ड की स्पेक्स के बारे में, तो इस ग्राफिक कार्ड के अंदर हमें मिलती है टोटल 2 GB की GDDR5 टाइप की मेमोरी, जो कि 128 बिट का इसका मेमोरी इंटरफेस है। और बात करूं क्यूडा कोड्स की, तो 1024 क्यूडा कोड्स हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल काफी अच्छा ग्राफिक कार्ड है और ड्यूअल फैन वेरिएंट में आता है, कूलिंग भी काफी बढ़िया रहती है इसकी। अब बात करें हमारे स्टोरेज के बारे में, तो भाई मैंने तो सिर्फ एक SSD यूज करी है जो कि 240 GB की वेस्टर्न डिजिटल की ग्रीन, और आप बाद में एक ले सकते हो 1 TB की हार्ड ड्राइव। फिलहाल मत लो, फिलहाल एक SSD के ऊपर ही काम चला लो, मैं तो ऐसे ही कर रहा हूं। साथ में एक दूसरी एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव लगा के उसके अंदर थोड़े बहुत अपना सामान जो भी स्टोर करना होता है वो कर लेता हूं। बाद में एक 2 TB की 5,000 रुपए के लगभग में आ जाती है, वो मैं बाद में ऐड करने वाला हूं। तो फिलहाल अभी इतनी मेरे लिए इनफ रहने वाली है। अब बात करें हमारी पावर सप्लाई के बारे में, तो इसके अंदर यूज किए गीगाबाइट की तरफ से PB500। इसका रिव्यू मैं ऑलरेडी चैनल के ऊपर डाल चुका हूं, उसको देखने में इंटरेस्टेड हो तो ऊपर आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा। काफी अच्छी पावर सप्लाई है और लगभग 3,000 रुपए में हम लोगों को देखने को मिल जाती है और काफी सारे फीचर्स के साथ ये आती है। अब ये जितने भी कंपोनेंट्स मैं आप लोगों को बता चुका हूं, इन सब का टोटल करोगे तो लगभग 24,000 रुपए में पड़ जाएगा। अभी भी 1,000 रुपए के आसपास आप लोगों के पास बच जाएंगे। उसके अंदर आप ले लेना कोई भी 1,000 रुपए वाली कोई सस्ती सी कैबिनेट। मैं तो ये वाली ले रखी है, ये मेरे पे पहले से पड़ी हुई थी तो मैंने इसके अंदर लगा दिया सामान। बट आप अगर बजट में हो और उससे ऊपर नहीं जा सकते तो सस्ती ले लो, थोड़ा बहुत एक्सटेंड कर सकते हो तो एक अच्छी कैबिनेट ले लेना, जैसे कि एंटी स्पोर्ट्स की आइस 200 TG, बहुत अच्छी कैबिनेट है। तो ये बात हो गई हमारे सारे कंपोनेंट्स के बारे में। अब हम बढ़ते हैं बेंचमार्क्स की तरफ, और जिस भी सेटिंग्स के ऊपर मैं गेम्स को चला रहा हूं और जो भी FPS वगैरह आ रहे हैं वो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। तो अब हम शुरू करते हैं हमारे बेंचमार्क्स से। तो बेंचमार्क्स देखने के बाद हमें ये जरूर समझ में आ गया कि यार कोई भी गेम आप चला लो इस पीसी के ऊपर बहुत ही ज्यादा आराम से चल जाएगा। और एपीयू वाला बिल्ड करोगे ना फिर तो भाई आप कहीं के भी नहीं रहे, क्योंकि यार चलवा तो देते हैं वो गेम बट फिर वो कहने की ही गेमिंग हो पाती है एपीयू से, जो कि आपका Ryzen 3 2200G या फिर 3400G वगैरह जो ये सब होते हैं ना, वेगा 11 वेगा 8 वाले जो ग्राफिक्स के साथ आते हैं, इनके ऊपर आप गेमिंग करोगे तो 720p के ऊपर आप गेम खेलोगे या फिर 1080p बिल्कुल लोएस्ट वाली सेटिंग्स के ऊपर, तब भी बस गेमिंग हो ही पा रही है आपकी 30 या 40 FPS आपको मैक्सिमम मिल पा रहे हैं। और यहाँ GTA 5 देखा था ना किसके ऊपर चल रहा था, किस सेटिंग्स के ऊपर, टॉम्ब रेडर देखा था ना किस सेटिंग्स के ऊपर चल रहा था। बहुत ही ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस इस पीसी से मेरे को मिल रही है और आप भी बिल्ड कर सकते हो, काफी ज्यादा सस्ते में रह के गेमिंग कर लो। और इसके साथ आप लोगों को ज्यादा हैवी कोई मॉनिटर लेने की जरूरत नहीं है। 7,500 रुपए का आप लोगों को LG का 22MP 68VQ मिल जाता है, जो कि पीछे रखा हुआ है मेरे। और आप ले सकते हो कॉस्मिक बाइट का कोई भी कीबोर्ड या फिर कोई माउस ले सकते हो, जो कि आप लोगों को हार्डली ये सब चीजें भी आप जब मिलाओगे तो 10,000 रुपए के अंदर हो जाएगा, मॉनिटर और कीबोर्ड और माउस। तो ओवरऑल आपका जो पीसी है वो 35,000 रुपीज के अंदर अंदर में पूरा का पूरा बिल्ड हो जाएगा। और गेमिंग देख रहे हो कितनी अच्छी करवा रहा है। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कितना अच्छा पीसी बिल्ड ये बना है। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आती है वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कर देना। मैं मिलूंगा आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।